Welcome students, welcome to my class. My name is Aishi Jain and here I am with the another topic which is from chapter number 6, Simple Equations. I hope आपने इसके आगे के videos देख लिए होंगे और IPS Schools Anand channel को अच्छे से subscribe कर लिया होगा. Okay, so let's get started. So in this particular chapter, which is chapter number 6, Simple Equation, I would start with telling you the definition. Now what is a simple equation? Equation means what? A mathematical equations which represents the relationship of two expressions on the another side of the sign. It has two equal sides separated by equal sign. Okay, now ye bahut sara ho raha hai aapke liye, so let's take a quick revision and let's get back to 6th standard. In 6th standard we have studied about algebraic expressions. Okay, kya aapko kuch yaad aaya? Yes, algebraic expressions jisme hum स्टेटमेंट्स में से इक्वेशंस बनाते थे. हम एडिशंस, सप्रेक्शंस, मल्टीपल डिविजन्स, ऐसे चार ऑपरेशंस में से अलग अलग स्टेटमेंट्स के साथ उनके इक्वेशंस फॉर्म करते थे और उन्हें सॉल्व करते थे. तो वही चैप्टर 6th स्टैंडर्ड में से कैरी होकर 7th स्टैंडर्ड में आया है. सो यू ऑल नो व्हाट आर वेरिएबल्स, व्हाट आर टर्म्स एंड व्हाट आर एक्सप्रेशंस. सो जस्ट फॉर क्विक रिविजन आई विल टेल यू, this x plus 4 is not equation, it is my expression. This is my expression. Can you see a word here? Expression? Yes. Okay, so this x plus 4 is expression, then what is the equation? Equation kya hai? Suppose agar main ise aise likhu, x plus 4 equals to 10. Now it has two equal sides which is separated. Separated का मतलब होता है अलग होना. तो which is separated by an equal sign. क्या आपको यहाँ पे equal sign नज़र आ रहा है? Yes. जब दो expressions एक equal के sign से separate हो रहे हैं तो that particular thing in maths is called equation. Okay, that particular thing is called equations. ठीक है, कभी भी expressions और equations में confuse नहीं होना है. Expressions क्या होते हैं? A single term, x plus 4. You also know terms, okay? Monomial, binomial, trinomials, these were the terms we have already started in 6th standard. So this is particular term, but when term is associate and makes a relationship between two expressions, then it formed a equation. Jab do expressions ek saath ek platform pe aate hain aur equal ka sign unhe separate karta hai, to hum use kya kehte hain? Equation kehte hain. Ab equation ke do part hain. Kaise do part hain? X plus 4 equals to 10. Now this part is called LHS and this part is called RHS. You know what is the meaning of LHS? LHS means left hand side and RHS means right hand side. So two equations, two expressions are here, jisme LHS means left hand side. Is wale term ko hum left hand side pe kahenge. और दिस इज आर एच एस विच इज राइट हैंड साइड. ओके, तो हमने ये पढ़ा अबाउट इक्वेशंस. ओके, अब लेट्स सी हम इक्वेशंस को फॉर्म कैसे कर सकते हैं. Just like in 6th standard we used to form equations with statements, in this also we will make the same process. Okay, so suppose if I say I have to add x with 4, or you can say sum of x and 4. So this add sum means plus. This means plus. तो हम क्या करेंगे? Sum of x and 4. So what will be my term? What will be my equations? X plus 4. This is my expressions. Suppose if I write sum of x and 4
इक्वल्स टू 10. तो मेरी इक्वेशन क्या बनेगी यहाँ पे? सम, सम मीन्स प्लस. किसका प्लस? x का. किसके साथ? 4 के साथ. कितना आना चाहिए? इक्वल्स कितना है? 10. सो यू विल इजीली डू लाइक दिस, x प्लस 4 इक्वल्स टू 10. सो दिस इज माई इक्वेशन. सो दिस इज माई इक्वेशन. ओके, नेक्स्ट. जस्ट लाइक एडिशन वी हैव सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लीकेशंस एंड डिविजन. ओके, सब्ट्रैक्शन का एक एग्जाम्पल लेते हैं. सपोज इफ आई टेक डिफरेंस ऑफ एक्स एंड 10 इज 5. The difference of x and 10 is 5. Generally students यहाँ पे confused हो जाते हैं by looking at the word difference. But students, difference का मतलब क्या होता है? Subtraction ही होता है. Subtraction को और क्या कह सकते हैं? Minus कह सकते हैं. ठीक है, तो इसका equation हम कैसे बनाएंगे कि हमें x और 10 का difference निकालना है जिसका answer है 5. So how will you write? x minus 10 equals to 5. ओके, सो बन गया मेरा इक्वेशन x माइनस 10 इक्वल्स टू 5. ओके, सो सब्ट्रैक्शन में एक और चीज़ आती है, जैसे कि सपोज इफ आई राइट सब्ट्रैक्ट 15 फ्रॉम x टू गेट 9. ओके, सब्ट्रैक्ट 15 फ्रॉम x टू 9. जैसे कि आप लोग 6 स्टैंडर्ड से पढ़ते आ रहे हो मेरे साथ, तो मैंने आपको सिखाया है फ्रॉम हो तो पीछे वाला आगे. ठीक है, तो फ्रॉम हमें इसमें क्या कहा गया है कि हमें 15 को सब्ट्रैक्ट करना है किससे? एक्स से. और उससे हमें क्या आंसर मिलेगा? 9. तो आंसर हम किस तरीके से लिखेंगे इसका इक्वेशन बनाने के लिए? फ्रॉम है तो पीछे वाला आगे, दैट मीन्स एक्स. सब्ट्रैक्ट यानी कि माइनस. सो 15 we will get how much? We will get 9. So x minus 15 is my, x minus 15 equals to 9 is my equation. Okay? So हमने किसके बारे में पढ़ा अभी? Subtractions के बारे में. अगर multiplication का statement है तो multiplications के statements कैसे होंगे? Multiplication के statements के लिए let's see, product of 3 and x gives 9. Okay, my question is product of 3 and x gives 9. यहाँ पे आपने multiplication लिखा है और आप यहाँ पे product लिख रहे हो मैम, कैसे? So आप product को, so आप multiplication को product भी कहते कह सकते हो. Okay, so ये कैसे possible है? तो हम इसको कैसे लिखेंगे? प्रोडक्ट मीन्स मल्टीप्लाई. किसका मल्टीप्लाई? 3 का. किसके साथ? x के साथ. सो 3 मल्टीप्लाई बाय x विल गिव मी 9. मैंने आपको 6 स्टैंडर्ड में भी कहा था, अगर आप सिंबल नहीं लगाना चाहो तो आप कैसे लिख सकते हो? 3x इक्वल्स टू 9. एंड दिस इज द करेक्ट वे ऑफ राइटिंग अ मैथमेटिकल इक्वेशन. प्रोडक्ट की जगह अगर ऐसा लिखा हो 2 टाइम्स x गिव्स 10. This times means what? This times means also multiplication. तो इसका equation कैसे बनाओगे आप? 2 times x. 2 times x will give me 10. यानी कि 2x equals to 10. Okay? कैसे लिखोगे? 2x equal to 10. तो हमने subtraction का पढ़ा, multiplications का पढ़ा. Now divisions. Divisions हम कैसे करेंगे? Very simple. Students, you can do the sums from your test book, which is from exercise 6.1, and let us remember also. So, आप अगर आपको ये sums करने हैं, इसकी practice करनी है, तो please go through the test book, which is exercise 6.1. Now, let's see division. Divisions को कैसे लिखोगे?
डिवाइड x बाई 9 टू गेट 3. क्या कहा है कि x को हमें डिवाइड करना है किससे? 9 से. ठीक है, यानी हमारा जो x है वो 9 से डिवाइड होगा और आंसर क्या आना चाहिए? 3. तो इक्वेशन कैसे बनेगा? x डिवाइड बाई 9 विल बी 3. ओके, x डिवाइडेड बाई 9 विल बी 3. तो इन ऑपरेशंस की मदद से आप स्टेटमेंट से क्या बना सकते हो? इक्वेशन. क्या बना सकते हो? इक्वेशन. ओके, एंड माय डियर स्टूडेंट्स, ये सारे जो स्टेटमेंट्स हैं, जो सारे स्टेटमेंट्स में ये वर्ड्स सब्ट्रैक्शंस मल्टीप्लिकेशन डिविजन्स के अलावा अगर प्रोडक्ट डिफरेंस माइनस डिविजन्स अगर टाइम्स ऐसे वर्ड्स यूज हुए हों तो कंफ्यूज होना नहीं है. और मैम आपको सजेस्ट करेंगे कि जब भी आप स्टेटमेंट्स को रीड कर रहे हो, रीड द स्टेटमेंट टू टाइम्स मीन्स दो बार आपको पढ़ना है स्टेटमेंट को, जैसे कि आपका जो इक्वेशन है वो हमेशा करेक्ट बने. ओके, तो हमने अभी क्या पढ़ा? हम इक्वेशंस को कैसे बना सकते हैं, फॉर्मिंग ऑफ एन इक्वेशन. ओके, सो लेट्स गेट टू द अनदर टॉपिक. वॉट इफ स्टेटमेंट्स हैव फ्रैक्शंस. अभी तक एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लीकेशन डिविजन्स पढ़ा, लेकिन अगर स्टेटमेंट्स में फ्रैक्शंस दिए गए हों तो हम उन्हें कैसे करेंगे? सो लेट्स टेक एन एग्जाम्पल. सपोज 1/4 ऑफ x गिव्स 8. ओके, 1/4 ऑफ x गिव्स 8. तो आप इसका इक्वेशन कैसे फॉर्म करोगे? 1/4. सो 1/4, यू ऑलवेज नो दैट ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई. ऑफ मीन्स मल्टीप्लाई. सो 1/4 ऑफ मीन्स मल्टीप्लाई किसका? x का. गिव्स विच मीन्स इक्वल्स टू 8. सो वॉट इज माई इक्वेशन? 1/4 ऑफ x इक्वल्स टू 8. अगर आपको ये सिंबल नहीं लगाना है तो आप कैसे लिखोगे? 1/4 ऑफ x इक्वल्स टू 8. सो दिस इज माई इक्वेशन. लेट्स टेक एन अनदर एग्जाम्पल. सपोज 1/2 ऑफ y इज 10. 1/2 ऑफ y इज 10. तो आप कैसे करोगे? 1/2 ऑफ y इज 10. 1/2 मीन्स 1/2. ऑफ मतलब मल्टीप्लाई. y गिव्स 10. सो 1/2, 1/2 ऑफ 1/2 ऑफ y गिव्स मी 10. सो दिस इज माय इक्वेशन. ओके, सो अगर कोई फ्रैक्शन पार्ट आपकी एक्सरसाइज में आ रहा है तो आपको इस तरीके से करना है. ठीक है, सपोज कभी ऐसा होता है कि फ्रैक्शनल पार्ट और जो अदर ऑपरेशंस ऑफ मैथ्स है वो इंक्लूड होके आए एक ही स्टेटमेंट में, तो आप कैसे करोगे? सपोज अगर ऐसा लिखा हो 1/4 ऑफ x माइनस बाय 3 विल गिव मी 8. 1/4 ऑफ x माइनस बाय 3 गिव्स मी 8. सिंपल. ओके, इसमें कंफ्यूज होना नहीं है. ठीक है, 1/4 ऑफ x माइनस 10 गिव्स मी 8. आप स्टेटमेंट को दो बार रिपीट करोगे, दो बार अच्छे से रीड करोगे, उसको कट करके जो जो ऑपरेशन पहले दिया है, जो करने को बोला है, अगर आप उस तरीके से करोगे तो कभी भी आपके इक्वेशंस गलत होंगे नहीं. मैं क्यों इतना फोकस इक्वेशन बनाने पे दे रही हूँ? क्योंकि आगे के जो सम्स हैं उसमें आपको सिर्फ और सिर्फ वर्ड प्रॉब्लम्स हैं, स्टेटमेंट्स ही स्टेटमेंट्स हैं, जिनके अंदर से आपको खुद इक्वेशंस बनानी होंगी, यानी कि खुद इक्वेशंस फॉर्म करनी होंगी. इसलिए ये वाला जो कॉन्सेप्ट है उसे बहुत अच्छे से हमें ध्यान रखना है. ओके, सो दिस वॉज स्टेटमेंट्स फॉर्मिंग विद द हेल्प ऑफ फ्रैक्शंस. नाउ लेट्स टेक एन अनदर एग्जाम्पल. For this particular exercise, you can refer to exercise 6.1. Now, our next topic is putting values. अभी तक इन इस चैप्टर में बहुत आगे तक आ गए हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो x, y, ये सारी जो चीज़ें हैं वो हैं क्या, वो अल्फ़ाबेट्स होते क्या हैं. So, 4x minus y equals to 8. This x and this y
are called variables. वेरिएबल्स की वैल्यूज कॉन्स्टेंट होती नहीं है. जैसे हमने सिक्स स्टैंडर्ड में पढ़ा, वेरिएबल्स की वैल्यू कॉन्स्टेंट नहीं होती. वी हैव टू फाइंड द वैल्यूज ऑफ वेरिएबल्स. बट वॉट इफ हमें क्वेश्चन में ही वैल्यूज दी हूँ, तो हम उसे इक्वेशन में कैसे पुट करेंगे? सो हम उसको देख लेते हैं. सो लेट्स टेक एन एग्जाम्पल. फाइव प्लस एक्स इक्वल्स टू 15. फाइव प्लस एक्स इक्वल्स टू 15. और हमें क्वेश्चन पूछा गया है कि 5 प्लस x इक्वल्स टू 15 है, जहाँ पे x की वैल्यू 3 है और 10 है. आपको चेक करके बताना है कि इसमें से कौन सी वैल्यू x की करेक्ट है. तो हम देखते हैं, सबसे पहले 5, x की वैल्यू हम ले रहे हैं सबसे पहले 3. 5 प्लस 3 8. क्या 15 आया? नहीं. तो क्या 3 की वैल्यू करेक्ट वैल्यू है x की? सो हम लिखेंगे नो. ओके, नाउ लेट्स टेक 10 एज एन एग्जाम्पल. 10 एज वैल्यू ऑफ 6. 5 प्लस x की वैल्यू अब हमें क्या लेनी है? 10. 10 प्लस 5, 5 विल बी 15. क्या हमें 15 मिल रहा है? यस. तो हमारी जो x की वैल्यू है वो कितनी है? 15. ओके, सो इन दिस वे यू कैन पुट द वैल्यूज. अब हमेशा ज़रूरी नहीं है कि ये वैल्यूज़ जो दी हैं आपको वो एग्ज़ाम में दी ही हो. तो हम वैल्यूज़ को फाइंड कैसे कर सकते हैं? तो लेट्स टेक द नेक्स्ट टॉपिक विच इज़ फाइंडिंग द वैल्यूज़. ये क्या था? पुटिंग वैल्यूज़. वैल्यूज़ को अगर पुट करना हो तो. लेकिन व्हाट इफ़ वी हैव टू फाइंड द वैल्यूज़? तो फाइंडिंग वैल्यूज़ हैव टू मैथड्स. ओके, सो लेट्स स्टडी दोज टू मैथड्स. अब फर्स्ट मैथड इज ट्रायल एरर मैथड. ओके, तो हम इसको कैसे करेंगे? x प्लस 4 इक्वल्स टू 9. ओके, ये मेरा क्वेश्चन है और मुझे पूछा गया है कि यहाँ पे x की वैल्यू फाइंड करनी है. इसके पहले में हमें x की वैल्यूज दे दी थी, लेकिन अब हमें x की वैल्यूज खुद ही फाइंड करनी है. तो ट्रायल एरर मैथड हम लोग बहुत बार कर चुके हैं, फिफ्थ में, सिक्स में. उसी तरीके से हमें इसमें भी करना है. तो हम क्या करेंगे? ट्रायल एरर मेथड का मतलब होता है टेकिंग 1, 2, 3, 4 एंड मल्टीपल नंबर ऑफ टाइम्स जब तक हमें 9 ना मिल रहा हो. क्यों? बिकॉज द LHS साइड शुड बी इक्वल टू द RHS साइड. जो आपकी लेफ्ट हैंड साइड है वो उसी के बराबर ही आपकी राइट हैंड साइड होनी चाहिए. तो लेट्स टेक x एज 1. ओके, सो x की जगह पे 1 पुट करो. 1 प्लस 4 कितना आया आंसर? 5. क्या ये है पॉसिबल? नो. हमें कितना चाहिए? हमें 9 चाहिए. x एज 2, सो 2 प्लस 4 इज 4 प्लस 2 6. अभी भी x की वैल्यू 2 नहीं है. नाउ पुटिंग x एज 3, 3 प्लस 4, 4 प्लस 3 7. क्या 9 अब आ गया? नहीं. हमें कितना चाहिए? 9, क्योंकि हमारी इक्वेशन में कहा गया है कि x में ऐसा क्या प्लस करें कि हमें 9 मिल जाए. ओके, सो x एज 4, 4 प्लस 4 विल गिव्स मी 8 बट नॉट 9, सो इट इज़ ऑल्सो नॉट पॉसिबल. ओके, नाउ x इक्वल्स टू 5. आप ये कब तक करोगे? जब तक आपको आपका राइट हैंड साइड वाला वैल्यू ना मिल जाए, वो नंबर ना मिल जाए जो उसके बराबर हो, LHS और RHS दोनों बराबर हों, तब तक आपको ट्रायल एरर मेथड करते ही जाना है. सो 5 प्लस 4 गिव्स मी 9. क्या मुझे 9 मिल गया? अब मुझे 9 कब मिला? जब मैंने x की वैल्यू क्या ली? 5. सो x इक्वल्स टू 5. ओके, नाउ हमें इतना सारा करना पड़ेगा, ये इतना सारा फॉर फाइंडिंग 5. तो इसके दूसरे मेथड्स भी हैं. लॉन्ग प्रोसेस के कारण ट्रायल एरर मेथड को इतना यूज़ किया जाता नहीं है. ठीक है,
क्योंकि इसमें प्रोसेस काफ़ी लेंदी है. तो जस्ट फॉर योर नॉलेज आई हैव टोल्ड यू द ट्रायल एरर मेथड. लेकिन जब हमें सम सॉल्व करना होता है तब हम ट्रायल एरर मेथड का इतना यूज़ करते नहीं हैं. ओके, ट्रायल एरर मेथड में आपको क्या करना है, आपको वेरिएबल्स की वैल्यूज़ खुद पुट करते करते देखना है तब तक जब तक आपका RHS और आपका LHS दोनों बराबर हो जाता नहीं है. ओके, सो दिस इज द फर्स्ट मेथड, ट्रायल एरर मेथड. लेट्स स्टडी द सेकेंड मेथड ऑफ फाइंडिंग द वैल्यूज ऑफ वेरिएबल्स. ज़रूरी नहीं है कि हमेशा X ही हो, Y हो सकता है, Z हो सकता है, A से लेके Z तक कोई भी अल्फ़ाबेट्स हो सकते हैं. ओके, सो दिस वॉज ट्रायल एरर मैथड. लेट्स स्टडी द सेकेंड मैथड. ओके, अब सेकेंड मैथड इज एलिमिनेशन मैथड. एलिमिनेट करना मतलब चीज़ों को हटाना. ठीक है, इसमें एक चीज़ हमेशा हमें याद रखनी है कि हमें जो हमारा इक्वेशन है उसको हमेशा बैलेंस रखना है. व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ बैलेंस, दोनों साइड सेम. ठीक है, RHS इक्वल्स टू LHS. ओके, सो यहाँ पे 4+6=10 आपको इक्वेशन दिया है और बोला है कि X को फाइंड करो. तो X को फाइंड करने के लिए हमें 6 को एलिमिनेट करना पड़ेगा, 6 को हटाना पड़ेगा. तो हम क्या करेंगे, अगर हम 6 को हटाना चाहें तो 6 में से अगर 6 को माइनस कर दिया जाए तो क्या वो हट जाएगा? यस, हम 6 को कैसे हटा सकते हैं, +6 को -6 करके. ठीक है, तो पहले मैंने कहा कि बैलेंस्ड होना चाहिए. तो अगर मैं इसमें से 6 माइनस कर रही हूँ तो क्या मुझे 10 में से भी माइनस करना पड़ेगा? यस, क्यों? क्योंकि हमारा जो इक्वेशन है वो हमेशा बैलेंस्ड होना चाहिए. ओके, अब सपोज़ यहाँ पे माइनस होता तो आप क्या करते, अगर माइनस होता तो आप प्लस करते. तो आप इस तरीके से समझ सकते हो, अगर आपका प्लस है LHS तो वो RHS जब जाएगा तो RHS के हिसाब से वो क्या हो जाएगा, माइनस. माइनस है तो प्लस, मल्टीप्लाई है तो डिवाइड, और डिवाइड है तो मल्टीप्लाई. ठीक है, हमेशा ये याद रखना, अगर आपको एलिमिनेट करने हैं नंबर्स तो आपके सिंबल्स जो हैं उनके नेक्स्ट नंबर से एकदम इन्वर्स होंगे. सो हम स्टार्ट करते हैं, x प्लस 6, प्लस 6 का इन्वर्स -6=10. सब्ट्रैक्टिंग -6 फ्रॉम बोथ द साइड, -6 सब्ट्रैक्टिंग 6 फ्रॉम बोथ साइड्स. वाई बोथ साइड्स, वी हैव टू साइड्स, RHS एंड LHS. सो 6 प्लस 6 एंड -6 विल बी 0. इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि फाइनली हमको क्या चाहिए, सिर्फ x. 10 में से 6 गए तो 4. सो माई आंसर इज x=4. ओके, लेट्स टेक एन अनदर एग्जाम्पल. 3p-10=15. यहाँ पे इस वेरिएबल के साथ और कोई नंबर नहीं था, लेकिन यहाँ पे p के साथ 3 भी अटैच्ड है और साथ साथ में 10 भी दिया हुआ है. तो आप क्या करोगे, एलिमिनेशन मेथड हमें यूज़ करना है तो हम पहले हमारे नंबर को यानी कि कांस्टेंट को हटाना स्टार्ट करेंगे. सो 3p, दिस इज -10, सो -10 का इन्वर्स +10. सो 15 +10. ओके, -10 एंड +10 विल बी 0. तो क्या बचा, 3p=15 +10 इज 25. ओके, अब यहाँ पे इन दोनों के बीच में कोई सिंबल नहीं है, विच मीन्स मल्टीप्लीकेशंस. तो मल्टीप्लीकेशंस विल टर्न इनटू, मल्टीप्लीकेशंस विल टर्न इनटू डिवाइड. सो 3p डिवाइडेड बाय 3=25 डिवाइडेड बाय 3. क्यों आपने उधर डिवाइड किया? Why? Because we have to make the equation in balanced form. Balanced form के साथ करते करते ही हमें जाना है. तो अगर यहाँ पे प्लस 10 किया है सो यहाँ पे भी करना पड़ेगा, अगर यहाँ पे डिवाइड बाय 3 किया है तो यहाँ पे भी डिवाइडेड बाय 3. 3 से 3 कट. क्या 3 के टेबल में 25 आता है? नो, 3 के टेबल में 25 आता नहीं है. सो मेरी p की वैल्यू मुझे क्या मिली यहाँ पे, 25/3. ओके,
Clear? So this method is called the elimination method. This method is called elimination method. इसमें हमें दोनों साइड को बैलेंस करते हुए इक्वेशंस के यानी कि इक्वेशंस को सॉल्व करना है. ओके, नाउ देयर इज वन मेथड व्हिच इज वाइडली यूज्ड इन सॉल्विंग द इक्वेशन, दैट इज ट्रांसपोजिंग मेथड. वो मेथड ज़्यादातर ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे यूज़ करते हैं क्योंकि वो इजी भी है और उसका कैलकुलेशन पार्ट इतना लेंथी नहीं है. सो इस लेक्चर का आखिरी जो टॉपिक है वो है ट्रांसपोजिंग मेथड ऑफ फाइंडिंग दी वैल्यू. वैल्यू फाइंड करने का थर्ड मेथड है हमारा ट्रांसपोजिंग मेथड. सो लेट्स गेट टू दैट मेथड. Okay students, now we have reached the last section of the video which is very very important. This method is very useful for finding the values of variable for solving the equations. Okay, this method is called transposing method. Is method ki definition kya hai? The process of shifting terms from one side to another is called transposing method. Jab hum terms ko RHS से LHS की तरफ ले जाते हैं या LHS को RHS की तरफ ले जाते हैं, तो जिस तरीके से हम उनको शिफ्ट करते हैं और हमें वैल्यूज़ मिलती हैं तो उसे कहते हैं ट्रांसपोजिंग मेथड. ओके, सो आई हैव टेकन एग्जांपल्स फ्रॉम ईच ऑपरेशन, प्लस माइनस, मल्टीप्लिकेशंस एंड डिविजन्स. ओके, सो आपको इन चारों ऑपरेशंस को इस मेथड से कैसे करना है वो आ जाएगा. ठीक है, सो लेट स्टार्ट. ट्रांसपोजिंग मेथड का फॉर्मूला ये है कि आपको एक टर्म को दूसरे टर्म्स के साथ लेके जाना है. अगर नंबर है तो नंबर नंबर के साथ ही जाएगा. तो हम क्या करेंगे, x प्लस 5 इक्वल्स टू 9. x को छोड़ के बाकी सारा इक्वल्स टू के बाजू में ही, हमने 6 में भी किया हुआ है. सो इट्स नॉट अ बिग डील फॉर ऑल ऑफ यू, बट इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. सो ध्यान एकदम यहाँ पे बोर्ड पर होना चाहिए. x को छोड़ के बाकी सारा इक्वल्स टू के बाजू में. ओके, सो x इक्वल लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है. इक्वल्स टू के बाजू में कौन सा नंबर है, इक्वल के बाजू में कौन सा नंबर है, 9. दिस प्लस विल टर्न इनटू माइनस. ओके, माइनस 5, सो x इज 4. ओके, आप आंसर भी चेक कर सकते हो. कैसे, अब हमें x की वैल्यू पता चल चुकी है. x की वैल्यू क्या है, 4. तो 4 प्लस 5 9. सो माय आंसर इज करेक्ट. मैं आंसर भी चेक कर सकती हूँ. वापस मैं रिपीट करती हूँ. आपको याद होगा इस वीडियो में एक सेक्शन था जिसमें मैंने आपको सिखाया था पुटिंग वैल्यूज़. अब वैल्यूज़ हमने ढूंढी, अब उस वैल्यू को पुट करके देखते हैं. अगर x की वैल्यू 4 है तो 4 प्लस 5 इज 4 प्लस 5 9 आ रहा है. यस, ओके, लेट्स टेक अनदर एग्जांपल. 2y माइनस 3 इक्वल्स टू 13. हम कैसे करेंगे, 2y, दिस माइनस विल टर्न इनटू प्लस. इक्वल्स टू के बाजू में 13, दिस माइनस 3 विल प्लस 3. 2y इक्वल्स टू 13 प्लस 3 16. अभी भी वेरिएबल की तो वैल्यू मिली ही नहीं. क्यों, क्योंकि अभी भी 2 उसके साथ अटैच्ड है, मल्टीप्लाइड है. दो ऑपरेशंस थे, मल्टीप्लाई भी था और सब्ट्रैक्शन भी था. तो अब कैसे करेंगे हम यहाँ पे, 2y, दिस इज मल्टीप्लाई, सो मल्टीप्लाई विल टर्न इनटू डिवाइड. सो 16 डिवाइडेड बाय 2, 2 8 16. सो y की वैल्यू कितनी है, 8. y की वैल्यू कितनी है, 8. नाउ थर्ड, मल्टीप्लाई विल टर्न इनटू डिवाइड. सो y को अकेला छोड़ के बाकी सारा इक्वल्स टू के बाजू में, 5 8 40. सो y इक्वल्स टू 8. ओके, मल्टीप्लीकेशन पार्ट. नाउ डिविजन पार्ट वेरी सिंपल, डिवाइड विल टर्न इनटू multiply. So y equals to 10. This 2 will go upward which will be multiplied. So y equals to 20. Okay, my dear students,
This is a very important part of this particular video. If you want to write and make notes out of it, pause the video here and write these things in your notebook. Don't forget to write this section also. When you remove and when you move, when you shift our LHS terms towards right hand side terms, the symbol got changed. सिंबल क्या हो जाते हैं, बदल जाते हैं, चेंज हो जाते हैं. प्लस माइनस में बदल गया, माइनस प्लस में, मल्टीप्लाई डिवाइड में, और डिवाइड मल्टीप्लाई में बदल गया. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है. बहुत सारे बच्चे हमेशा यही गलती करते हैं. वो क्या करते हैं कि जो प्लस है उसको प्लस ही रखते हैं, पर आपको ऐसा करना नहीं है. ओके, सो यहाँ पे ध्यान रखना है. सो हियर बाय अवर लेक्चर 1 फ्रॉम दिस चैप्टर इज ओवर. आई होप आप लोगों को ये चैप्टर का जो इंट्रोडक्शन पार्ट था, यानी कि अभी तक हमने जो सीखा, वो अच्छे से क्लियर हो गया होगा. इस कॉन्सेप्ट को करने के बाद आप टेक्स्ट बुक की एक्सरसाइज 6.1, 6.2 और 6.3 अपने आप कर सकते हो. ओके, सो ट्राई दोज एक्सरसाइज इन योर नोटबुक, एंड इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चंस यू कैन राइट डाउन इन कमेंट सेक्शन. एंड इफ़ यू लाइक द वीडियो, प्रेस द लाइक बटन, एंड प्लीज़ सब्सक्राइब टू अवर इंडियन पब्लिक स्कूल्स आनंद चैनल, बिकॉज इसके इस चैनल में आपको बाकी सब्जेक्ट्स के भी वीडियोस देखने को मिलेंगे. ओके, डोंट फॉरगेट टू लाइक द बटन, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. इससे आपका फीडबैक हमें मिलेगा, एंड इवन यू कैन राइट इन द कमेंट सेक्शन कि आपको कैसा लगा वीडियो. और अब हम मिलते हैं हमारे लेक्चर 2 में, जिसमें हम सिंपल इक्वेशंस के वर्ड प्रॉब्लम्स डिस्कस करेंगे. ठीक है, तो डोंट फॉरगेट टू वॉच दी अदर वीडियोस एज वेल. आई होप आप लोग अपना बहुत अच्छे से ध्यान रख रहे हैं. टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ एंड योर फैमिली. हैव अ गुड डे. थैंक यू सो मच.